हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। ऑल ऑफ यू जितने भी नी के पेशेंट घुटने की दर्द से परेशान हैं उनके लिए बेस्ट एक्सरसाइज है जो आपको घर पे फॉलोअप करने हैं। ऐसे ही नॉर्मल पर्सन है, आपको आराम से घर पे बैठ करने हैं। तो फर्स्ट एक्सरसाइज आपको है 1, पूरे लेग को आपको लेके जाना है अपने की तरफ और घुटने उठने नहीं चाहिए इसमें। 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। आपको 5 सेकेंड देन रिलैक्स होने हैं। दूसरी एक्सरसाइज आपको है लेट के करने हैं। सेकेंड एक्सरसाइज आपको है राइट अपनों लेग को ऊपर की तरफ उठाइए। 2, 3, थोड़ा कंप्रेस करना आपको जिससे कि घुटने पर प्रेशर पड़े आपके। 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। ठीक है, ऐसे ही आपको राइट लेग से और लेफ्ट लेग से भी सेम करने हैं। 10 के आपको 3 काउंट होने चाहिए, 3 सीटिंग होने चाहिए। तीसरी एक्सरसाइज आपको है बाटल लेने हैं, ऊपर तावल आपको तावल फोल्ड करने हैं। उसके बाद यदि बाइलेटरल नी में आपको पेन हो रहा है तो बाइलेटरल नी के दोनों घुटने के बीच में आपको ऐसे रखने हैं बाटल को और नी को कंप्रेस करने हैं। आप हाथ का हाथ, ठीक है, ओके। नी को कंप्रेस करिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। आपको 10 के 3 सेट करने हैं। आपकी फोर एक्सरसाइज है। पैर फोल्ड करिए। आपको ताव निकालने हैं, दोनों पैर को फोल्ड करने हैं। उसके बाद दोनों पैर के बीच में, नी के बीच में आपको ऐसे बाटर लगाने हैं। उसके बाद देन आपको कंप्रेस करने हैं घुटने से। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। देन 5 सेकेंड के लिए आप रिलैक्स रहेंगे। उसके बाद इसके फिर 10 का 2 सेट करेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। 10 पे आप 10 सेकेंड तक कंप्रेस करके रखेंगे। देन आपको रिलैक्स। आपका नेक्स्ट एक्सरसाइज 5 एक्सरसाइज जो है आपको खड़े होकर करने हैं। आपको एड़ी ज़मीन पे नहीं पड़ने चाहिए इस एक्सरसाइज में। आपको 10 के 3 सेट करने हैं। स्टार्ट करिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10।